तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं ये क्या प्रॉब्लम आ रही है। जैसे अपन एनआरएफ मॉडल से कोई रिमोट बनाते हैं तो ये दिक्कत आती है। तो इसे कैसे सॉल्व करना है वो अब हम आपको बताएंगे। तो दोस्तों आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा ये नेगेटिव लेके यहाँ पर नेगेटिव का साइन बना है और इधर का पॉजिटिव है। तो आपको चेक करना है आपके सर्किट में ये नेगेटिव में लगा है और ये पॉजिटिव में लगा है। कैपेसिटर को निकाल के हम उसे सही से लगा देंगे और आपको एक और 10 mAh का कैपेसिटर यहाँ पर जोड़ना होगा। तो दोस्तों फाइनल रिजल्ट देखिए इतना करने के बाद कितना स्मूथ चल रहा है। कहीं पर लैग नहीं आपको मिल जाएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।